हेलो फ्रेंड्स, मेहताब टेक्निकल में आपका स्वागत है। आज की हमारी वीडियो है बूफर के बारे में। ये आप देख सकते हैं, ये हमारा बूफर है। इसमें प्रॉब्लम क्या है कि इसमें आवाज़ तो आ रही है, यहाँ वाली जो लाइट है ये लाइट भी जल रही है, मगर ये हमारे पैनल में जो लाइट आती है वो नहीं जल रही है। देखिए, हम एक बार आपको चेक करके दिखाते हैं। ये देखिए, मैंने बूफर को चालू कर दिया है, यहाँ पे लाइट आ रही है और इसकी आवाज़ भी आ रही है। आवाज़ भी आप देख सकते हैं, आवाज़ आ रही है। देखिए, ये यानी कि इसमें ऑडियो आ रही है और पैनल में हमारी लाइट बिल्कुल नहीं आ रही है। तो अभी इसको हम चेक कैसे करेंगे ये आपको बता दें। तो देखिए, सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये पैनल को खोल लेते हैं। हमको सबसे पहले ये चेक करना है कि ये पैनल में हमारा वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर हमारा वोल्टेज नहीं आ रहा है तो फिर हम ये समझ लेंगे कि हमारी प्रॉब्लम जो आगे सप्लाई से है। तो फिर हम सप्लाई चेक करेंगे। तो सबसे पहले हम ये पैनल को ही चेक करते हैं। देखिए, पैनल का हम वोल्टेज चेक करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे जो दिया गया है ये वाला सॉकेट जो है लाल वाला, ये हमारे पैनल के लिए यहाँ सप्लाई देने के लिए है 5 वोल्ट। तो ये हमारा देखिए एक वायर भी टूट गया है, इसी में हम सप्लाई चेक कर लेते हैं कि हमारे पैनल में आ रही है कि नहीं आ रही है। तो देखिए, ये मैंने यहाँ पे हमारा जो है नेगेटिव लगा हुआ है और ये हमारा जो है 5 वोल्ट सप्लाई है। तो हम क्या करेंगे, ये इसको हम पहले डीसी मोड पे लगा लेते हैं। ये मैंने डीसी मोड पे लगा लिया है। इसको हम ऐसे फंसा लेते हैं जिससे कि आपको सही से दिखाई पड़े। तो ये आप देखिए, हमने यहाँ पे हम न्यूट्रल पे लगाएंगे। न्यूट्रल भी हम कहीं भी लगा सकते हैं, हम इधर साइड भी न्यूट्रल लगा सकते हैं। यहाँ पे मैंने न्यूट्रल लगा दिया, यहाँ पे मैंने देखिए ये वायर लगा दिया। आप देख सकते हैं कि इसमें हमारा 4 वोल्ट सप्लाई आ रही है। देखिए, 4 वोल्ट सप्लाई आ रही है। इसके माने कि यहाँ सप्लाई में प्रॉब्लम नहीं है, सप्लाई तो पूरी आ रही है सही से। अगर यहाँ पे हम लगा भी देते हैं, इस डिज़ाइन से मैंने लगा दिया, तब भी आप देखिए यहाँ पे हमारे पैनल पे लाइट नहीं आ रही है। तो अभी हम क्या करेंगे कि सप्लाई तो हमारी पूरी आ रही है 4 वोल्ट, और यहाँ से जो है हमारा पैनल जो है ये हमारा काम नहीं कर रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसमें नया पैनल लगाएंगे। तो देखिए, ये हमारा नया पैनल है। तो नया पैनल में आपको जैसे मैंने बताया कि ये हमारी जो है सप्लाई वाली पिन है, और यहाँ पे हमारा जो है ये दोनों चैनल के लिए है, लेफ़्ट राइट। यहाँ से हमारा जो है सिग्नल जाता है आवाज़ के लिए। जैसे कि हम यहाँ पे मेमोरी लगाएंगे तो इसी वायर से हमारी जो है आवाज़ आगे स्पीकर में जाती है। तो देखिए, सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये इसको जो हमारा जो पुराना पैनल है इसको हम निकाल देते हैं। हाँ, तो देखिए, ये मेरा जो है नया पैनल है। ये सप्लाई वाली हमारी है, यानी कि इसमें हमको 5 वोल्ट देना है। ये आप देख सकते हैं। इधर साइड वाला जो है ये हमारा ग्राउंड है और इधर साइड का है ये 5 वोल्ट है। तो अभी इसमें हम ये लीड लगा लेते हैं। ये देखिए, मैंने इसको इस प्रकार लगा दिया है। ये तो इसमें इधर साइड वाला हमारा 5 वोल्ट है, तो ये वाला हमारा 5 वोल्ट है। तो जो हमारा इधर 5 वोल्ट वाली ये सप्लाई आई है उसमें हम इसको कनेक्ट कर लेंगे। ये देखिए, ये 5 वोल्ट वाली हमारी सप्लाई का वाला वायर है और ये वाला हमारा ग्राउंडिंग है। तो अभी हम क्या करेंगे, ये 5 वोल्ट वाले में हम ये सप्लाई का वायर ये कनेक्ट कर लेंगे। ये देखिए, 5 वोल्ट वाला है और ये हमारा जो है न्यूट्रल है। ये मैंने देखिए जो ब्लैक वाला वायर है न्यूट्रल है। ये देखिए, हमने यहाँ ज्वाइन कर दिया। अभी हम चेक करेंगे कि इसमें सप्लाई आ रही कि नहीं आ रही है। तो देखिए, हम ये लीड लगा देते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये हमारे पैनल पे जो है सप्लाई आ चुकी है। तो अभी हम क्या करेंगे, ये वाली जो हमारी लीड है ये वाला, इसको हम इस साइड लगा देंगे। ये देखिए, मैंने लगा दिया है। AUX mode. ये आप देख सकते हैं हमारा जो है पैनल पूरी तरह से काम कर रहा है। Bluetooth mode. ये FM देखिए, mode. AUX. अभी हम इसमें क्या करेंगे, मेमोरी लगा के चेक करेंगे कि इसमें आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है।
हाँ, ये मेमोरी को अब हम लगाते हैं। ये देखिए लगा दिया है। Play by USB drive. तो आप देख सकते हैं कि ये हमारा जो है पैनल ही इसमें ख़राब था। बाकी इसमें सबसे पहले बात तो हमको क्या करना है, सप्लाई चेक करना है। अगर यहाँ पे सप्लाई आ रही है तभी हम समझेंगे कि हमारा ये पैनल ख़राब है। अगर सप्लाई नहीं आ रही है तो फिर हम ये चेक करेंगे कि यहाँ पे जो सप्लाई आ रही है, जैसे इसके पीछे लगा हुआ है 7805, हम उधर तक पूरा वायर चेक करेंगे, 7805 चेक करेंगे और 7805 पे हमारी सप्लाई 12 वोल्ट आ रही कि नहीं आ रही है उसको चेक करेंगे। तो हमको जब भी ये बात का ध्यान देना, अगर सप्लाई आ रही तो हम पैनल चेंज कर देंगे। तो अभी इसमें यही कमी थी कि इसमें सप्लाई तो आ रही थी मगर हमारा पैनल ख़राब था, जिसकी वजह से ये काम नहीं कर रहा था। तो अभी ये पैनल पूरी तरह से काम करने लगा है और अब हम इसको उसी डिज़ाइन से दोनों नट लगा के इसको पैक कर देंगे। अगर ये हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।